तो स्वागत है आपका इलेक्ट्रो एम्पलीफायर यूट्यूब चैनल में। तो पिछली वीडियो में मैंने आपसे बोला था कि इस बोर्ड का टेस्टिंग करेंगे, तो इस बोर्ड का टेस्टिंग कर लेते हैं इस वीडियो में। और जो भी हमारे सब्सक्राइबर हैं वीडियो को लाइक कर दें, और जो नए हैं वो भी चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ठीक है। तो अभी हमने इसमें 4 पेयर लगाया हुआ है और 200 वाट का 4 स्पीकर है जो कि अभी इस पे लोड चल रहा है, ठीक है। देख लीजिए। तो करते हैं इसकी साउंड टेस्टिंग। सुनिए, आप ईयरफोन लगा के सुनिएगा, आवाज़ आपको जैसे यहाँ चल रहा है वैसा ही मिलेगा।